इसको समझे बिना कहा जाता है कि ऑनर किलिंग हुई, जबकि ये झूठे शान के लिए की जाने वाली हत्याएं हैं। When we talking about honor killing, we are talking about those families who are closed, who are traditional, who are conservative, and who have very limited and restricted thinking. अपने हिस्से दी दुनिया में तैथों वार दियां कुड़िये किस्मत कुड़िये तैनू इन्ना प्यार दियां अपने हिस्से दी दुनिया में तैथों वार दियां तैथों वार दियां। जमी ताम बेकें पराई है तीए सौरे घर विच कैन बेगानी जाई है तीए तू जमी ताम बेकें पराई है तीए सौरे घर विच कैन बेगानी। On one hand, we are encouraging our children to go out, to you know mix around, to go to study and to you know mix around with other people and to you know work at different places and to and they are watching films. On the other hand, we don't want them to get into any kind of we feel that they, if they have a boy of their own choice and if it's not belonging to their caste, then it's you know it's the end of the world or it's the end of the society. चीफ जस्टिस आए जस्टिस वी के रॉय, उन्होंने हाई कोर्ट में जब लाइफ एंड लिबर्टी की प्रोटेक्शन मांगने के लिए कोई कपल आया तो उनको प्रोटेक्शन का ऑर्डर देना शुरू किया। मंडा मैं भी यूथ नहीं कहूंगा भी कास इम्पोर्टेंट है, पर किसी मौके ते जाके परिवार ही जरूर गल कहिंदा है ते सानू उन्हां दी गल किसी हद तक मननी भी पैंदी है क्योंकि सानू इमोशनल ब्लैकमेल भी किया जाता जी असीं किसी इंटरकास्ट च मैरिज करते हाँ सानू परिवार वालों किया जाएगा सानू समाज वालों भी बहुत ज्यादा हद तक किया जाऊंगा किसी हद तक सानू दबाया भी जाएगा। पर्सनल लैवल से तो मैं यही कह रहा भी हाँ कास्ट कोई इंपोर्टेंट नहीं कि भी दिल ना दिल मिलने चाहिए या भी हाँ तुम उन्हें रह सकते हो जीवन भर रह सकते हो इन दी चीज़ जरूरी तो नहीं भी वो उस धर्म का जो उस धर्म का इंडिया भी ही आ होर तो आप कि मैं देखे नहीं भी हाँ ये भी मैं कास्ट सिस्टम है जोड़ा बनया हुआ किसी बेसिस से बनया हुआ है तो इस करके जरा मैरिज अपनी अपनी कास्ट के ही होनी चाहिए वो अपन यूथ में भी देखना चाहिए ना सब कुछ क्यों देख ट्रडिशन आप क्यों दु करते हैं अपन पहले सोच के करना चाहिए अपना जोड़ा है कहें कल्चर अपना डिफरेंट आ आप जो दूसरे के कल्चर के हिसाब से चलेंगे अपना खराब कर रहे आप इस करके ऑनर किलिंग मतलब पता की है जिन्हों के उपर बीतती है उ कतल करता किसी का कतल करने जी नहीं करता हूँ मेरे ना की गल करा मेरे तो लव मैरिज है लव मैरिज ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੀ ਕਾਸਟ ਮੈਚ ਕਰਾਈ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਰਿਲੀਜਨ ਵੱਖਰਾ ਕਾਸਟ ਦਾ ਹੀ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਰਿਲੀਜਨ ਵੱਖਰਾ ਹੈ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੀ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਰਟ ਮੇ ਕਿਉਂ ਆਣਾ ਪੜਤਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਲੜਕਾ ਲੜਕੀ ਘਰ ਛੋੜਨਾ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਔਰ ਜਿਨਕੋ ਮਾਂ ਬਾਪ ਸੇ ਖਤਰਾ ਹੈ ਵੋ ਅਗਰ ਪੁਲਿਸ ਅਥਾਰਟੀਜ਼ ਕੇ ਪਾਸ ਜਾਏ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕਰੇ ਤੋ ਕੋਈ ਸੁਣਤਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਰੋਲ ਪਲੇ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ ਵੋ ਔਰ ਵੋ ਰੋਲ ਪਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ ਬਲਕਿ ਉਹ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੇ ਪਕਸ਼ ਮੇ ਖੜੇ ਹੋਤੇ ਔਰ ਉਨਕੇ ਖਿਲਾਫ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕਰੇਂਗੇ ਉਨਕੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਕਰੇਂਗੇ ਔਰ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰੇਂਗੇ ਇਸ ਲਈ ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਇੱਕ ਮਾਤਰ ਰਸਤਾ ਹੀ ਬਚਤਾ ਹੈ। The general thinking is that you know parents who are more punitive and who are more controlling, dominating, authoritative, they tend to make children more you know when the child gets an opportunity, he tends to open up more and he wants to get away from all that. The more you restrict the child and the more you control him without really caring for him and without really giving him enough time and without really openly discussing the issues
and putting them, brushing them under the carpet, that, you know, it's not really important to discuss it. I think openness to suggest ideas or suggestions, that would really sort out the problem. ਅਸੀਂ ਐਡਲਟਸ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਐਜੂਕੇਟਡ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਕੀ ਸਹੀ ਹੈ ਕੀ ਗਲਤ ਹੈ. ਠੀਕ ਹੈ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਸਾਡੇ ਲਈ ਡਿਸੀਜਨ ਸਹੀ ਲੈਂਦੇ ਹੁੰਦੇ. ਪਰਸਨਲੀ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਅਰੇਂਜ ਮੈਰਿਜ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਹਾਂ, ਲਵ ਮੈਰਿਜ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਅਗੇਂਸਟ ਹਾਂ. ਬਟ ਫਿਰ ਵੀ ਜੇ ਕੋਈ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਆਈ ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਸੋ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਰੋਕਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. ਹਰੇਕ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਕੀ ਸਹੀ ਹੈ ਕੀ ਨਹੀਂ. ਕਾਸਟ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਪਿਆਰ? ਯਾ, ਲਵ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਦੇਅਰ. ਲਵ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਦੇਅਰ, ਬਟ ਕਾਸਟ ਇਜ਼ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਮਹਾਉ. कानून की बात करें तो संविधान किसी भी यंग लड़के लड़की को शादी का अधिकार देता है. अपनी मर्जी शादी कर सकते हैं. हिंदू मैरिज एक्ट अधिकार देता है. ये सब अधिकार होने के बावजूद उन्हीं कानूनों को जिसने स्टेट ने बनाया है, कानून उनको प्रोटेक्ट नहीं करता, उनको इम्प्लीमेंट नहीं करता. ये आज भी स्थिति बनी हुई है. हाईकोर्ट के जज साहब ने कहा कि किसी लड़के को अगर एफआईआर दर्ज हो गया है उसकी लड़की के पेरेंट्स की तरफ से, तो उनको तब तक गिरफ्तार नहीं करेंगे जब तक आप लड़की की स्टेटमेंट नहीं लिख लें. अब तक इस पे कोई लॉ बना नहीं है. एक प्रपोजल गवर्नमेंट के पास है. वो किस तरह की चीज लेकर आएगी, क्या होगा, अभी उसके बारे में बहुत डिटेल्स नहीं है. स्टेट्स ने, जैसे हरियाणा की बात करें तो हरियाणा के मुख्यमंत्री ने कहा है कि इस तरह के विशेष लॉ के हम खिलाफ हैं. और हरियाणा के मुख्यमंत्री का ये भी कहना है कि ये एट द मोस्ट अधिक से अधिक हत्या है, इसलिए इसको इससे अलग क्यों देखा जाए. प्यार दी ताकत सब तो बड़ी है. लव इंपोर्टेंट है, रिलेशन इंपोर्टेंट है, तड़ी अंडरस्टैंडिंग इंपोर्टेंट है. मापे मन जाते हैं, कोई ये नहीं होगा कि नहीं मापे नहीं मानते, मन जाते हैं. पर मनाने का तरीका होना चाहिए, जबरदस्ती नहीं, प्यार नहीं. एक तो भी लई सीता मान राम विसार गए, जुए विच द्रौपदीए तेनू पांडो हार गए. एक तो भी लई सीता मान राम विसार गए,
ਜੂਏ ਵਿੱਚ ਦਰੋਪਤੀਏ ਤੈਨੂੰ ਪਾਂਡੋ ਹਾਰ ਗਏ ਜੀ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਤੈਨੂੰ ਹਾਰਦਿਆਂ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਤੈਥੋਂ ਹਾਰਦਿਆਂ।